लोग बोलते ए क्या क्या चर्च में कर रहे तुम? हम तो चर्च में ऐसे करते, प्रभु का धन्यवाद करूंगा, इसकी संगति। हालेलुया। सुनो, अभी मैं अगर आपके नीचे आपको एक बर्तन में डाल के आग लगा दूं, आप आराम से बैठ सकते हैं? बैठ, क्योंकि पांव में तो आग लगी है। Catch fire, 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 catch fire in the name of Jesus। तो बताओ चर्च, आराम से बैठ सकते हो अभी? बैठ जाओ, बैठ। अभी ओ देखो क्या हो रहा है, मैं वही तो कह रहा हूं। मैंने कहा जब फायर आए तो आराम से बैठ सकते हो, क्या चुप करके बैठ सकते हो? हम पढ़ेंगे। तो यूहन्ना ने सबसे कहा मैं तुम्हें पानी से बैप्टाइज देता हूं, बपतिस्मा देता हूं, परंतु वह आने वाला है जो मुझसे शक्तिमान है, मैं इस योग्य में नहीं कि उसके जूतों का बांध खोल सकूं। वह तुम्हें पवित्र आत्मा और आग से बपतिस्मा देगा। आज आप इस चर्च में वचन सुनने नहीं आए हो, आग से बपतिस्मा लेने के लिए आए हो। मैंने होली गोस्ट फायर से, ओ जीसस जीसस जीसस, बपतिस्मा शुरू हो चुका है आग का यीशु मसीह के नाम में। कौन है अंदर? मैंने कहा होली गोस्ट फायर का बपतिस्मा शुरू हो चुका है, ले लो, रिसीव। वचन कहते मैं तुम्हें आग से बपतिस्मा दूंगा। कैच फायर। वो आग से भरना शुरू कर चुके हैं जहां भी हो। कोई किसी को पकड़ेगा नहीं, कोई किसी को रोकेगा नहीं। ये आग आपको शर्मिंदगियों से बाहर निकालने वाली। खुदा ने मुझे सिर्फ शर्मंद देने के लिए नहीं भेजा, उसने कहा तेरे लोग आग से भी लोग आज। कैच फायर, कैच फायर, कैच फायर, कैच फायर, कैच फायर। रिसीव फायर, रिसीव फायर। वचन पूरा होगा, वचन आना चाहिए स्क्रीन के ऊपर। उसने कहा, यूहन्ना ने उससे कहा मैं तुम्हें पानी से बपतिस्मा देता हूं, मेरे बाद जो आने वाला मुझसे शक्तिमान है, मैं जूतों का तस्मा भी खोल नहीं सकता उसका। वो तुम्हें पवित्र आत्मा आग से, आग से, आग से, वो तुम्हें बैप्टाइज देगा होली गोस्ट और फायर से। रिसीव करो होली गोस्ट और फायर का बपतिस्मा यीशु मसीह के नाम में।